आफतों की धूप में साहिबा के रूप में बेकसों की बन के खैर खा, शहर शहर गांव गांव बन के रहमतों की छाँव पहुंची यूथ फोर्स की सिपाह। ये मोहब्बतों के रंग एक जोश और उमंग सीनों में है जज्बा-ए रिफा, पुरखुलूस खिदमतें मेहनतें मुसाफतें एक रज़ाए रब है जिनकी चाह।